अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। तो यार मैं ना बाइक वॉश कराने के लिए आया था। तो यार मैं नाश्ता नहीं था किया, तो मुझे भूख बहुत लगी थी। बेकरी से मैंने ये कुछ सामान लिया, ये बोतल एक ली अपने लिए। वो नाश्ता खा रहा है, वो कहता है मैंने नहीं खाना। तो ये आ गया है सर्विस स्टेशन। ये हमारे भाई हैं जट साहिब, जिन्हों का सर्विस स्टेशन है। तो यार अभी आपको खा के बताते हैं कैसा है। ये सैंडविच लिया मैंने। तो ये वो अंदर हमारी बाइक खड़ी है, इधर बैठ के खोल यार। क्या चीज़ क्या है ये, निकाल भी इससे यार। ऐसे इसको कागज़ को फाड़ना। गाइस ये चीज़ है, हम ये खा के आपको बताते हैं। मज़ेदार। गाइस अभी हम खा के आपसे मिलते हैं। तो गाइस वो हमने खा लिया सैंडविच। तो ये हमारी बाइक खड़ी है, तो इसको मैं वॉश करवाने के लिए ले गया। ये चाचू की बाइक है। तो ये इसका जो है मगड़ाट, ये लाइट हाथ दीजिए टूटी है। इसके दोनों मगड़ाट भी नए डलवाने हैं। तो भी मगड़ाटों का भी मैं पता करके बताता हूँ। तो ये जट साहब है हमारे। ठीक ना। तो यार वाश होती है बाइक, मेरी वाश होती है। तो आपसे मिलता हूँ। तो ये मेरे चाचू की बाइक थी, जो हमारी है वो भी हमने सही करवानी है के लिए दी है। तो जब सही करवा के आएगी तो हम उसे भी दिखाते हैं आपको। तो यार अभी ना इसके मगड़ाट दो टूटे हैं, तो वो मगड़ाट नए डलवाने हैं। तो वो भी मैं उनका भी पता करने सोच रहा हूँ, मैं कुछ पता करने के लिए मैं जाऊँ। वो उधर हमारे पास दुकान है जुगनू भाई, दोनों के पास जाते हैं मगड़ाट का पता करने। तो मैं उधर जाके आपसे मिलता हूँ। यार बाइक हमारी वाश हो गई है। तो ये इधर भाई के पास आए हैं मगड़ाट पूछते हैं। तो 70 के दोनों मगड़ाट कितने के हैं? 3000। यार 3000 के मगड़ाट चाचू से पूछ के अब मैं लगवाता। तो यार मगड़ाट 3000 के हैं। तो मुझे चाचू ने कहा था बस बाइक वाश करवाओ, तो मगड़ाट का रेट पूछाओ। तो 3000 के क्या, मैं चाचू को जाके बता देता हूँ रेट। तो लगवाने होंगे लगवा लेंगे चाचू। तो इधर से व्लॉग एंड करते हैं। अगर मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं तो मेरी वीडियो कैसी बन रही है। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।